है तो फिर हमको आके नहीं पूछना। नहीं, हिमाकत समझ रही। मैं क्या करा, उसको गले मिलते मिलते मैं बोला, अरे मेरे प्यारे 25 रुपए का फूल का हार पहन लेता तो किस्सा खत्म था, तुझ दूल्हा आइडेंटिफिकेशन हो जाता। बोले मौलाना आप आलिम हो के ऐसा बोलते? अरे मैं बोला देखो, फ्री में मशवरा दिया तो मेरे इल्म को ललकार रहा, तेरे 25 रुपए के हार के वास्ते मेरी 33 साल की मेहनत को ललकार।